आज हम पल्मोनल सिरप का रिव्यू करेंगे। पल्मोनल सिरप का इस्तेमाल शदीद खांसी, बार बार खांसी आना, बलगमी खांसी या खुश्क खांसी हो, खराश, छींके, खांसी या आंखों में पानी आना, सांस की नालियों की सोजिश में भी कमी लाता है। पल्मोनल सिरप में शरबत में जड़ी बूटियों के अज़ा भी शामिल होते हैं जो एलर्जी की अलामत से लड़ते हैं। ये बलगम को पतला करने में भी मदद करते हैं जिससे खांसी का खात्मा आसानी से होता है। इसका इस्तेमाल बड़ों के लिए दिन में 2 टाइम 1 चाय का चम्मच या थोड़ा पानी लें, इसमें मिलाकर इसको 3 से 4 मरतबा दिन में इस्तेमाल करें। बच्चे या दूध पिलाने वाली ख़वातीन को डॉक्टर की हिदायत के मुताबिक इस्तेमाल करवाएं।